क्या आपको 2 हफ्ते से ज्यादा समय से खांसी आ रही है? इसे नजरअंदाज न करें। यह ट्यूबरकुलोसिस या टीबी बीमारी हो सकती है। यह मुख्य रूप से फेफड़ों को प्रभावित करती है। बुखार और रात में पसीना आना भी टीबी के लक्षण हो सकते हैं। अचानक वजन कम होना टीबी का संकेत हो सकता है। भूख कम लगना और लगातार कमजोरी महसूस होना आम है। यदि इनमें से कोई भी लक्षण दिखाई दे तो तुरंत डॉक्टर से जांच कराएं। टीबी का इलाज संभव है, लेकिन दवाइयां नियमित और पूरा कोर्स लेना जरूरी है। टीबी से डरें नहीं, जागरूक बनें और दूसरों को भी जानकारी दें।